English learning. Kids, have you ever played a prank on your friends or anyone? I'm sure you might have. So kids, today we shall learn a very funny and interesting story on Mr. Rabbit plays a prank. Let's see how Mr. Rabbit plays a prank on the two strongest animal. One is Mr. Elephant and other is Mr. Whale. Let's begin. So kids, let's begin. But before beginning the story, let's do an activity. And the name of the activity is Guess the Animal. So let's begin the first one. White is my color. My fur is so fluffy like no other. Tail so bushy, nose so pink. Whiskers so long that make me unique. Pointed ears on top of my head. I can't wait until I'm fed. Who am I? What can I be? So kids, any guesses? White color animal whose fur is fluffy, nose is pink, pointed ears on the top of the head. Yes, you guessed it right. It's rabbit. Mr. Rabbit. Next one. I am an animal you really like the most. The pickiest on land, you can truly boast. With huge floppy ears, a super long snout. Wait till you hear me shout. I am, guess students, a big animal on the land with huge floppy ears like fans. Yes, you guessed it right. It's an elephant. Mr. Elephant. Let's guess the last animal. Let's take a trip, just you and me, through the blue and sparkling sea. I'll give you a ride upon my tail. Will you see what it's like to be a blue? We'll leap and dive and chase the fish, then swim and splash as long as we wish. And when we are done and playing in the icy deep, we will let the waves rock us to sleep. So here, this is an aquatic animal. You have to guess which aquatic animal is this. It's blue color and it swims and splash as long as it wishes. And it can go deep down too. So any guesses? Yes, you are correct. It's a blue whale. Mr. Whale. So kids, was it fun? It was, isn't it? Now, would you like to meet these three animals in the story? So let's begin with the story. Mr. Rabbit plays a prank. One day, little Mr. Rabbit was running along the beach, lippity-lippity, when he saw Mr. Whale and Mr. Elephant talking together. So, one day, jo Mr. Rabbit hai, wo beach pe run kar raha tha, lippity-lippity. Ye lippity-lippity means what? Means rabbit hopping karte huye, maze se run kar raha tha beach pe. Aur utne mein rabbit ne dekha ki Mr. Whale aur Mr. Elephant dono baate kar rahe the. Ab dekhte hai kya baate kar rahe the? You are the biggest creature on land, Mr. Elephant, said Mr. Whale, and I am the biggest creature in the sea. So Mr. Whale जो है वो Mr. Elephant को बोलती है that तुम जो हो वो biggest creature हो land पे. Creature means what? Creature means an animal. Okay? So Mr. Whale बोलती है कि तुम biggest creature हो, biggest animal हो land पे, और मैं biggest animal हूँ sea में. और हम दोनों best friends हैं. Little Mr. Rabbit was watching them. He wanted to have some fun, so he decided to play a prank. Now, जब Mr. Whale और Mr. Elephant बातें कर रहे थे, तब Mr. Rabbit उन दोनों को देख रहा था और उनकी बातें सुन रहा था. अब Rabbit के दिमाग में एक prank सूझता है, एक fun idea आती है,
और वो डिसाइड करता है कि चलो अब इन दोनों पे थोड़ा प्रैंक किया जाए एंड देन लेट्स सी व्हाट हैपेंस. ही रैन अवे एंड गॉट अ वेरी लॉन्ग वेरी स्ट्रॉन्ग रोप. देन ही ब्रॉट आउट हिज बिग ड्रम एंड हिड इट इन द बुशेस. ही टुक द रोप इन हिज हैंड एंड वेंट टू द बीच वेयर मिस्टर व्हेल वॉज स्विमिंग. सो मिस्टर रैबिट जो है वो भागता है और एक लंबी सी और स्ट्रॉन्ग रोप लेके आता है. रोप मीन्स रस्सी. ओके एंड देन फिर वो एक बड़ा सा ड्रम लेके आता है और उसे बुशेस में छुपा देता है. बुशेस मीन्स थिक श्रब जिसे हम हिंदी में जाड़ियाँ कहते हैं. ओके एंड फिर वो रोप लेकर वो रस्सी लेकर बीच पे जाता है जहाँ पे मिस्टर व्हेल स्विमिंग कर रहे होते हैं. ओ प्लीज डियर मिस्टर व्हेल ही सेड विल यू प्लीज हेल्प मी. वॉट इज इट मिस्टर रैबिट मिस्टर व्हेल आस्ट. यू लुक वरीड वॉट हैपेंड. सो मिस्टर रैबिट जो है वो मिस्टर व्हेल को बोलता है ओ मिस्टर व्हेल प्लीज़ क्या तुम मेरी मदद करोगे. तो मिस्टर व्हेल बोलते हैं क्या हुआ मिस्टर रैबिट तुम बहुत वरीड लग रहे हो क्या हुआ. अच्छा स्टूडेंट्स व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ वरीड. वरीड मीन्स परेशान ट्रबल. ओके ओ मिस्टर व्हेल सेड मिस्टर रैबिट माई काव इज स्टक इन द मड नियर दैट हिल विल यू प्लीज हेल्प मी पुल हर आउट. I asked so many animals, but no one is as strong as you. None of them could pull her out. Please, please help me. So, यहाँ पे प्रैंक चालू होता है रैबिट का. वो बोलते हैं मिस्टर व्हेल को मिस्टर व्हेल मेरी जो काव है ना वो मड में स्टक हो गई है फंस गई है. स्टक मीन्स फंस गई है. वहाँ पे जो हिल है ना वहाँ पे क्या तुम मुझे उसे पुल करने में हेल्प करोगे. मैंने बहुत सारे एनिमल्स को पूछा लेकिन कोई भी एनिमल तुम्हारे जितना स्ट्रांग नहीं है. कोई भी एनिमल मेरी काव को पुल नहीं कर सकता. प्लीज़ तुम मेरी मदद कर दो. मिस्टर व्हेल वॉज सो प्लीज्ड ही स्माइल्ड एंड सेड येस एट वंस. सो जब मिस्टर रैबिट ने मिस्टर व्हेल को कहा कि तुम बहुत स्ट्रांग हो कोई भी उसे पुल नहीं कर सकता तो मिस्टर व्हेल को बहुत खुशी हुई एकदम प्लीज्ड हो गए. देन मिस्टर व्हेल ने स्माइल किया और येस बोल दिया. मतलब उन्हें ज़्यादा मनाना भी नहीं पड़ा एक ही बार में येस बोल दिया. थैंक यू मिस्टर व्हेल सेड मिस्टर रैबिट दिस इज वॉट आई डू. I have this strong rope. I'll tie one end around you and the other end around my cow. Then when I'm ready, I'll beat my drum. When you hear the sound, pull very, very hard for my cow is stuck deep in the mud. See how smart the rabbit is. Mr. Rabbit, Mr. Whale ko thank you bolta hai aur phir bolta hai ki मैं क्या करूँगा मेरे पास ये स्ट्रॉन्ग रोप है मैं इसका जो एक एंड है वो तुम्हारे यहाँ पे टाई कर देता हूँ और दूसरा एंड है वो मेरे काऊ के वहाँ पे टाई कर देता हूँ. और जब मैं रेडी करूँ मतलब मैं रेडी कब रहूँगा जब मैं अपना ड्रम बजाऊँगा. जब तुम्हें वो साउंड सुनाई दे ड्रम का तब इतना ज़ोर से खींचना क्योंकि मेरी काऊ है ना बहुत ही डीपली मड में स्टक हो चुकी है तो ज़ोर से खींचना. हाँ said Mr. Whale, I'm strong enough to pull out even 20 cows from the deepest ocean. अब यहाँ पे मिस्टर व्हेल जो है वो बोस्ट करता है. बोस्ट मतलब ऐसे खुद की बड़ाई करता है कि अरे मैं तो इतना स्ट्रांग हूँ कि मैं तो 20 काव भी अगर ओशन में फंसी हो ना डीपेस्ट ओशन में तो मैं वहाँ से भी 20 काव को निकाल सकता हूँ इतना मेरे में ताकत है. लिटिल मिस्टर रैबिट टाइड वन एंड ऑफ द रोप अराउंड मिस्टर व्हेल एंड रैन ऑफ lippity-lippity टू द हिल वेयर मिस्टर एलिफेंट वॉज ईटिंग सम ज्यूसी लिव्स. Oh, Mr. Elephant, he said, will you please help me? What is it? Asked Mr. Elephant. So, यहाँ पे Mr. Rabbit जो है वो one end of the rope Mr. Whale के around tie करके वहाँ से भाग जाता है lippity-lippity करते हुए hopping करते हुए और वो पहुँचता है सीधा Mr. Elephant के पास जहाँ पे Mr. Elephant juicy leaves खा रहे होते हैं. अब वो Mr. Elephant को बोलता है ओ Mr. Elephant, क्या तुम मेरी मदद करोगे. Mr. Elephant बोलता है What happened? क्या हुआ. My cow is stuck in the mud near the beach, said little Mr. Rabbit, and I cannot pull her out. I'm sure you could, since you are so big and strong. No one is as strong as you.
सो यहाँ पे मिस्टर रैबिट जो है वो एलिफेंट को भी यही बोलता है कि मेरी जो काव है वो मड में स्टक हो गई है बीच के पास, ओके क्या आप मेरी मदद करोगे उसको पुल करने में, क्योंकि कोई भी एनिमल तुम्हारे जितना बिग और स्ट्रॉन्ग नहीं है। सर्टेनली सेड मिस्टर एलिफेंट, आई हेल्प यू। थैंक यू मिस्टर एलिफेंट, सेड मिस्टर रैबिट। दिस इज़ वॉट आई डू, I have the strong rope. I'll tie one end around your trunk and the other end around my cow. Then when I'm ready, I'll beat my drum. When you hear the sound, pull very, very hard for my cow is stuck deep in the mud. Huh, don't worry, said Mr. Elephant. I could even pull out 20 cows. So here Mr. Elephant जो है वो ready हो जाते हैं Mr. Rabbit की help करने के लिए, और Mr. Rabbit जो है वो elephant को thank you बोलते हुए बोलते हैं मेरे पास ये strong rope है तो मैं इसका जो one end है एक छेड़ा जो है वो आपके trunk के around बांध दूंगा और दूसरा जो end है दूसरा जो छेड़ा है वो मैं अपनी cow के around बांध दूंगा और जब मैं ready रहूंगा तब मैं अपना drum beat करूंगा, जैसे आपको sound सुनाई दे उसे बहुत ज़ोर से खींचना क्योंकि मेरी काव है ना वो बहुत डीपली मड में स्टक हो चुकी है, तो आपको बहुत ज़ोर से खींचना पड़ेगा। तो एलिफेंट बोलते हैं हाँ ये तो मेरे बाएं हाथ का काम है, वो भी बोस्ट करता है अपनी बड़ाई मारता है कि अगर 20 काव भी अगर फंसी होती ना मड में तो भी मैं उसे वहाँ से निकाल देता, इतना स्ट्रांग हूँ मैं। मिस्टर रैबिट टाइड द अदर एंड ऑफ द रोप टाइटली अराउंड मिस्टर एलिफेंट्स ट्रंक एंड रैन अवे इनटू द बुशेस। Then he sat down and beat the big drum. So Mr. Rabbit जो है वो एक end of the rope जो है वो Mr. Elephant के trunk के around बांध देता है और फिर वो वहाँ से भाग के bushes में बैठ जाता है और वहाँ पर अपना drum beat करना शुरू कर देता है। This seems to be a very heavy cow, said Mr. Elephant. But I'll pull her out. After all, I'm mighty Mr. Elephant. And he dug his feet into the ground and gave a big pull. So Mr. Elephant अपने आप को बोलता है लगता है ये बहुत हैवी काव है बट मैं इसे पुल करके रहूँगा क्योंकि मैं माइटी मिस्टर एलिफेंट हूँ, और वो अपना फीट जो है वो ग्राउंड में डक करता है और ज़ोर से उसे पुल करने की कोशिश करता है। डियर मी सेड मिस्टर व्हेल, दैट काउ मस्ट बी स्टक रियली डीप एंड ही पुल्ड विद ऑल हिज स्ट्रेंथ। एंड ऑन द अदर हैंड मिस्टर व्हेल भी बोलता है लगता है ये काउ जो है बहुत ही ज़्यादा डीपली स्टक हुई है और फिर वो भी अपनी पूरी स्ट्रेंथ के साथ पुल करता है। स्टूडेंट्स ये स्टोरी इंटरेस्टिंग होते जा रही है, लेट्स सी आगे क्या होता है। मिस्टर व्हेल पुल्ड हार्डर एंड मिस्टर एलिफेंट पुल्ड हार्डर। दिस मस्ट बी अ वेरी ह्यूज काउ, थॉट मिस्टर व्हेल एंड ही जम्प्ड डीप इनटू द सी पुलिंग द रोप विद हिम। द पुल वाज सो स्ट्रांग मिस्टर एलिफेंट केम स्लिपिंग एंड स्लाइडिंग टुवर्ड्स द बीच। Now Mr. Elephant was terribly angry. How could the cow pull me so far? He thought. He pulled with all his might and up came Mr. Whale out of the water. Who is pulling me? shouted Mr. Whale. Now kids, Mr. Whale और Mr. Elephant दोनों हैं अपने एंड से पुल कर रहे हैं। दोनों को लग रहा है कि वो लोग काउ को पुल कर रहे हैं लेकिन एक्चुअली वो लोग दोनों एक दूसरे को पुल कर रहे हैं। अब Mr. Whale जो है वो सोचता है लगता है ये काउ बहुत ह्यूज है, ह्यूज मतलब बड़ी, ओके और मिस्टर व्हेल जो है वो जंप करता है सी के अंदर डीपली और रोप को पुल करता है, और जब मिस्टर व्हेल पुल करता है तो वो पुल इतना स्ट्रांग होता है कि मिस्टर एलिफेंट जो है वो स्लीपिंग और स्लाइडिंग करते हुए बीच की तरफ आ जाते हैं। अब मिस्टर एलिफेंट को जो है वो बहुत गुस्सा आ जाता है, टेरिबली एंग्री हो जाते हैं वो, और वो सोचते हैं कि एक काव मुझे इतना ज़ोर से कैसे पुल कर सकती है। गुस्से में आकर वो अपनी पूरी स्ट्रेंथ लगाकर पुल करते हैं और जैसे ही वो पुल करते हैं वैसे ही मिस्टर व्हेल जो है वो पानी के बाहर आ जाता है। अब मिस्टर व्हेल को भी गुस्सा आ जाता है और वो बोलता है मुझे कौन पुल कर रहा है इतनी ज़ोर से। इस तरह दोनों के बीच में टग ऑफ वॉर चालू हो जाता है। Who is pulling me? trumpeted Mr. Elephant. They began to pull again, but this time the rope broke. Mr. Whale turned a somersault and landed deep into the water. Mr. Elephant fell over backwards and landed plop on the hill. Little Mr. Rabbit sat in the bushes and laughed and laughed and laughed. सो वहाँ से मिस्टर व्हेल ने चिल्लाया था कि कौन मुझे पुल कर रहा है, वैसे मिस्टर एलिफेंट ने यहाँ पे ज़ोर से ट्रम्पेटेड किया कि मुझे कौन पुल कर रहा है, और वो लोग एक दूसरे को वापस से पुल करना शुरू कर देते हैं। पर इस बार क्या होता है, रोप जो है वो टूट जाता है और मिस्टर व्हेल जो है वो सॉमर सॉल्ट हो जाते हैं और पानी में
लैंड हो जाते हैं और मिस्टर एलिफेंट है वो बैकवर्ड जो है लैंड होते हैं और थर्ड करके हिल के ऊपर बैठ जाते हैं। लिटिल मिस्टर रैबिट सेट इन द बुशेस एंड लाफ्ड एंड लाफ्ड एंड लाफ्ड। और यहाँ पे मिस्टर रैबिट जो है वो मज़े ले रहे थे, बुशेस में बैठकर हंसे जा रहे थे, हंसे जा रहे थे। नाउ किड्स लुक एट दिस मीनिंग सोमरसॉल्ट। व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ सोमरसॉल्ट? सो सोमरसॉल्ट इज़ अ मूवमेंट इन विच अ पर्सन टर्न्स हेड ओवर हील्स इन द एयर। मतलब उनका जो हेड है वो नीचे रहता है और हील्स जो है वो ऊपर रहता है, जैसे मैंने यहाँ पे पिक्चर में दिया है, इसको सोमरसॉल्ट बोलते हैं। लेकिन यहाँ पे हम मिस्टर वेल की बात करें तो मिस्टर वेल जो है वो सोमरसॉल्ट हुई। ओके, नाउ व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ प्लॉप? प्लॉप मीन्स टू फॉल, एक जोर से गिरना थर्ड करके। ओके, सो किड्स यहाँ पे स्टोरी पूरी होती है। आई होप आपको मज़ा आया हो स्टोरी में, मुझे तो बहुत हंसना आया स्टोरी में। किड्स स्टोरी तो पूरी हो गई है लेकिन मैं तुम लोगों को कुछ एनिमल्स के बारे में इंटरेस्टिंग फैक्ट्स बताना चाहती हूँ। सो लेट्स लुक एट दिस इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। सो फर्स्ट वन इज अ रैट कैन सर्वाइव लॉन्गर देन अ कैमल विदाउट वाटर। आपको पता है कि कैमल को हम शीप ऑफ डेजर्ट बोलते हैं बिकॉज वो पानी के बिना बहुत टाइम तक रह सकता है। लेकिन पता है आपको कि रैट भी है वो कैमल से ज़्यादा पानी के बिना रह सकता है। देन सेकेंड वन, शार्क्स आर वेरी हेल्दी एज दे आर इम्यून टू ऑल नोन डिजीजेस। मतलब शार्क्स इतनी हेल्दी रहती है कि उन्हें कोई भी डिजीजेस असर नहीं करती। इंसेक्ट्स एंड फिश हैव नो आईलिड्स, हार्डन लेंस प्रोटेक्ट देयर आईज। इंसेक्ट्स को और फिश को कोई आईलिड्स नहीं रहती, नीचे की जो आईलिड्स बोलते हैं ना, देखो इसको आईलिड्स बोलते हैं, सो उनको वो आईलिड्स नहीं रहती है, उनके जो लेंस है ना वो ही उनको प्रोटेक्ट करते हैं। द स्पाइन टेल स्विफ्ट इज़ द फास्टेस्ट बर्ड फ्लाइंग एट द स्पीड ऑफ 170 किलोमीटर पर आवर। सो एक स्पाइन टेल स्विफ्ट करके एक बर्ड है, वो सबसे फास्टेस्ट बर्ड है, वो फ्लाई कर सकता है 170 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पर। स्क्विरल्स एक्सीडेंटली प्लांट मिलियंस ऑफ ट्रीज एज दे बरी देयर नट्स एंड फॉरगेट वेयर दे आर। सो किड्स, स्क्विरल्स जो है वो एक्सीडेंटली बहुत सारे प्लांट्स जो है वो प्लांट कर देते हैं, क्योंकि जब वो लोग अपने नट्स छुपाते हैं, बरी करते हैं ग्राउंड में, तो वो लोग भूल जाते हैं कि उन्होंने अपने नट्स कहाँ पे बरी किए, और इस तरह से बहुत सारे प्लांट्स जो है वो लोग प्लांट कर देते हैं। सो है ना इंटरेस्टिंग फैक्ट्स, जानने को मिला आपको कुछ नया, राइट? सो किड्स, डिड यू एंजॉय दिस स्टोरी? Wasn't it funny? I'm sure you might be holding your stomach and laughing out loud. It was so funny. But kids, remember, simple and harmless pranks can be played on our friends or anyone. But we should refrain from doing some serious pranks. It can be harmful. So be happy and see you next week. Bye.